निकाल दिया उसने हमें अपनी जिंदगी से, निकाल दिया उसने हमें अपनी जिंदगी से। भीगे कागज की तरह ना लिखने के काबिल छोड़ा और ना जलने के। ऐसा नो झूठ बोलकर भरोसा तोड़ने से अच्छा है सच बोलकर रिश्ता तोड़ लिया जाए, क्योंकि रिश्ता फिर से जुड़ जाएगा लेकिन भरोसा कभी नहीं जुड़ेगा।